बैक टू द चैनल। आज की इस वीडियो में हम DJI Osmo Action 3 की अनबॉक्सिंग करेंगे एंड विल हैव अ फर्स्ट लुक ऑफ द कैमरा एंड इट्स एक्सेसरीज। ये एडवेंचर कॉम्बो है जिसमें कैमरा के साथ साथ काफ़ी एक्सेसरीज भी मिलती है विच विल डिस्कस इन द वीडियो। बट इसका एक और मॉडल आता है विच इज़ द स्टैंडर्ड कॉम्बो जिसमें सिर्फ कैमरा एंड बैटरी होती है, दैट्स इट। ये कैमरा मैंने ऑस्ट्रेलिया में JB Hi-Fi से लिया है। इसका कॉस्ट मुझे $470 का पड़ा एंड अलॉन्ग विद द कैमरा मैंने दो एक्सेसरीज भी लिए हैं। वन इज़ सैंडिस्क SD कार्ड फॉर 128 gigs, क्योंकि कैमरा के साथ कोई इंटरनल स्टोरेज एंड कोई भी मेमोरी कार्ड नहीं मिलता, तो मैंने एक SD कार्ड एंड एन अडेप्टर USB-C टू मेमोरी कार्ड अडेप्टर लिया है बिकॉज मेरे पास MacBook Air है, सो उसमें मेमोरी कार्ड को रीड करने के लिए मुझे अडेप्टर भी चाहिएगा। So these are the three things which I purchased from JB Hi-Fi and let's unbox this. वैसे भी मार्केट में DJI Osmo Action 4 भी है which is around $170 more expensive than the 3, but I feel that उसका अपग्रेड इतना वैल्यूएबल नहीं है and it doesn't justify the price difference. दोनों में बॉडी डिज़ाइन एंड बिल्ड डिज़ाइन pretty much सेम है. The difference majorly lies in the battery. उसकी 20 minutes more battery life है and it offers slightly better video stabilization. Also, Action 4 में slightly bigger sensor है जिसकी वजह से it offers better videos at low light. Box अगर हम देखें तो काफ़ी slim and sleek design है. बॉक्स के पीछे देखा जाए तो मेजर फीचर्स लिखे गए हैं कैमरा के. इट ऑफर्स 4K वीडियो एट 120 FPS. हॉरिजॉन्टल स्टेडी फीचर है विच मीन्स दैट अगर आप कैमरा को हॉरिजॉन्टली या वर्टिकली टिल्ट भी करेंगे तो वीडियो स्टेबलाइजेशन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड वीडियो वोंट गेट हैम्पर्ड. इसमें कोल्ड रेजिस्टेंस एंड लॉन्ग लास्टिंग रेजिस्टेंस भी है. इसका मतलब ये है कि अगर आप इसको कोल्ड टेम्परेचर्स एंड डीप वाटर्स में लेके जाएंगे तो इसका जो बॉडी स्ट्रक्चर है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड काफ़ी ड्यूरेबल कैमरा है. क्विक रिलीज वर्टिकल माउंट विच इज़ आई थिंक द बेस्ट फीचर इन द मार्केट. मैं जब कंपैरिजन कर रहा था सारे एक्शन कैमरास का, सो आई वाज कंपेयरिंग द बिग प्लेयर्स इन द मार्केट, GoPro एंड DJI. सो अभी भी GoPro इस चीज़ में काफ़ी पीछे है. उसमें जो भी माउंट्स होते हैं वो मैनुअली स्क्रूज से टाइट करने होते हैं एंड फिक्स करने होते हैं, वेयर एज DJI Osmo Action में quick release mount है using magnetic features. Alright, so let's quickly unbox the camera. कैमरा को अनबॉक्स करते ही हमें यहाँ पे कुछ इमेजेस दिए गए हैं टू डाउनलोड द DJI ऐप. यहाँ पे राइट इन द मिडल ऑफ द बॉक्स वी हैव द कैमरा. इसको भी बाद में देखते हैं. पहले एक कैटलॉग है. DJI की ऐप को डाउनलोड करने के बारे में इंस्ट्रक्शंस है विच विल डाउनलोड लेटर. सबसे पहले अगर देखा जाए तो दिस इज द मल्टी फंक्शनल बैटरी. इस मल्टी फंक्शनल बैटरी केस में 3 बैटरीज इजीली चार्ज हो सकती हैं एंड वी ऑल्सो हैव स्पेस टू कीप द मेमोरी कार्ड. इसका एक और बहुत बड़ा एडवांटेज ये है कि ये 80 मिनट्स में 80% चार्ज हो सकती है. ये DJI का क्विक स्टार्ट गाइड है. इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं कैमरा कैसे ऑन करना है एंड कैसे ऑपरेट करना है. इसमें सेफ्टी गाइडलाइंस है, नॉट सो इम्पॉर्टेंट बट विल हैव अ लुक लेटर. यहाँ देखा जाए सो वी हैव द USB-C to C टाइप केबल. आई थिंक USB-C to C इज द बेस्ट टाइप ऑफ चार्जिंग केबल बिकॉज इट ऑफर्स क्विक चार्जिंग. इस बॉक्स में कैमरा की एक्सेसरीज हैं, सो विल हैव अ लुक. ऑलराइट, सो लेट्स जस्ट अनरैप द कैमरा नाउ. सो काफ़ी कॉम्पैक्ट एंड लाइट वेट है विच इज़ अ वेरी गुड थिंग. तो कैरी करने में काफ़ी आसानी होगी. दिस इज़ द 1.5 मीटर एक्सटेंशन रॉड विच वी विल यूज टू कैरी अराउंड आवर कैमरा. सो काफ़ी हैंडी है एंड इसमें रबराइज ग्रिप भी है बॉटम में, सो विच इज़ वेरी कंफर्टेबल. ऊपर माउंटिंग सिस्टम है एंड इट इज़ वेरी कॉम्पैक्ट इन डिज़ाइन, सो नॉट टू लॉन्ग एंड नॉट टू शॉर्ट. सो इन द बॉक्स वी गेट 2 मैग्नेटिक माउंट्स जिनको हम कैमरा में स्टिक कर सकते हैं एंड ईजिली क्विक रिलीज बटन दबा के डिटैच भी कर सकते हैं. सो आई थिंक दिस इज़ अ वेरी यूजफुल फीचर एंड आई एम क्वाइट एक्साइटेड टू यूज दिस. ऑलराइट, सो वी गेट 2 स्क्रूज जिसको हम यूज़ करेंगे हमारे माउंट्स को अटैच करने के लिए. 1 एडिसिव स्टिक बेस, इसको आप कहीं पे भी स्टिक कर सकते हैं एंड अगेन सेम माउंट्स को यूज़ करके आप अपने कैमरा को अटैच कर सकते हैं. मैं मोस्ट प्रॉब्ली इस एडिसिव बेस को अपनी कार में माउंट करूंगा टू गेट दोज कार व्लॉग्स. This is the protective
gear और protective case of the camera. बहुत ईजी है इसको ऑपरेट करना. इसको क्विकली यहाँ से ओपन करेंगे एंड कैमरा को हम यहाँ से इंसर्ट करेंगे एंड दैट्स इट. एंड यहाँ से लॉक कर देंगे. सिंपल एज दैट. इस प्रोटेक्टिव केस का एक और फायदा है, it still offers a magnetic mount on the bottom which can be used like this. But also if you want to shoot those videos for your Instagram reels or TikToks, आप इसको यहाँ पे magnetically mount भी कर सकते हैं. We get two touch screens. We have a touch screen on the back, the primary touch screen, and a very small touch screen on the front, which can be used to make changes while recording the video. Power button on the top, quick record button on the left, and memory slot on the bottom left. On the right we get the slot for the battery. So here we have the 128 gigs memory card. On the front we have the small touch screen and we can make our changes from the front screen while recording the video. On the front we have 1 by 1.7 inch camera sensor and it offers 12 megapixels resolution. Top right में battery information show करता है. On the top left we have the SD card information. It shows how much storage is left on the SD card. Bottom left में we have the photo or video modes to choose from and we'll just keep it on video for now. We also have enhanced image quality feature. We have EIS priority in low light. So low light feature and image quality features यहाँ पे present है. And the bottom left we have zoom in features. So we can zoom in and zoom out. If you can see clearly. So हम यहाँ पे operate कर सकते हैं. And that's about it. Let's just quickly mount the camera with the extension rod and show you how it looks like. That fitting mount over here. This is how it looks like. And जैसे कि मैंने कहा था, you can quickly detach the mount from here and quickly attach over here. So ये काफ़ी handy feature है to operate the camera while changing the shots. अगर आपको Instagram के लिए vertical shots लेने हैं, so you can quickly use that. Right, so that's about it. इस कैमरा को मैं अभी टेस्ट करूँगा and I'll take some shots and see how the videos look like. मुझे लगा था कैमरा थोड़ा ड्यूरेबल नहीं होगा because of the magnetic mounts, but it is rock steady as you can see. अगर मैं कैमरा को हिला भी रहा हूँ and shake भी कर रहा हूँ, the camera is still stuck to it. I'll record some videos and have a deep dive into it. मैं देखूंगा कि इसके आउटपुट्स कैसे आते हैं. Obviously अभी तक मैं iPhone में शूट कर रहा था और iPhone का कैमरा is obviously one of the best cameras in the market. But मुझे एक compact कैमरा चाहिए था for vlogging. So this is the one and I'll compare my shots from iPhone and DJI Osmo Action 3 and tell you guys the results in the next video. Alright, that's about it. If you guys enjoyed the video, please leave a like, comment or share. I'll see you guys in the next one. Cheers.